देखिए दोस्तों, ये हमारे पास एक M90 मॉडल आया है जियो का। इसके अंदर क्या है, ये जैक के ना सारे प्रिंट उखड़े हुए हैं, ये सारे के सारे। हम इसका जैक चेंज कर रहे हैं। कभी भी आप जैक चेंज करें तो इसका ये बेस है, इसको हमेशा क्लीन कर लें। ये इसमें नेगेटिव पॉइंट ये है और पॉजिटिव ये है। नेगेटिव को आप कहीं पे भी जोड़ सकते हैं इसका। ये हमें एक पॉजिटिव का जंपर दे रहे हैं।